तो भाइयों ये है पार्ट 1 में आपने देखा था कि मैं खरगोशों का नया घर बना रहा था और आज जब मैंने उन्हें इस नए घर में शिफ्ट किया तो मुझे एक ऐसा सरप्राइज मिला जो मैं कभी नहीं भूलूंगा। जैसे ही मैं ऊपर गया और उनको घास देने लगा, अचानक मेरी नज़र एक कोने पर पड़ी। वहाँ बिल्कुल नए पैदा होने वाले नन्हे बच्चे थे, इतने नाजुक के ठीक से हिल भी नहीं पा रहे थे। मैं वाकई हैरान रह गया क्योंकि ये सब इसी नए घर में हुआ था, लेकिन इसी खुशी के साथ थोड़ा सा दुख भी था क्योंकि इनमें से एक बच्चा बहुत कमज़ोर था, वो मुकम्मल बना भी नहीं था और वो पैदा ही मुर्दा हुआ था। ये लम्हा अजीब था, एक तरफ नई ज़िंदगी की शुरुआत और दूसरी तरफ खामोशी, और बाकी नन्हे बच्चे बस अपनी माँ के पास पड़े थे, आहिस्ता आहिस्ता सांस लेते हुए जैसे ज़िंदगी ने अभी अभी आँख खोली हो। ये था आज का व्लॉग, एक ऐसा सरप्राइज़ जिसने मुझे खुश भी किया और सोचने पर भी मजबूर कर दिया। ऐसी मज़ीद इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल सागर एक्सप्लेन्स को सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें कि आपको खरगोशों का नया घर कैसा लगा। शुक्रिया।